मुक्ति अभियान समिति अमृतपुर योग शिविर में आए आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन। आज बहुत ही अच्छा टॉपिक है राजदेव दीक्षित जी के पुस्तक से, शरीर के वेगों का महत्व। वेग माने होता है जो भी, जैसे वेग होता है, जैसे हवा निकलता है वो भी एक वेग है। शरीर के वेगों को कभी नहीं रोकना चाहिए। जैसे नींद एक वेग है, इसे रोकना नहीं चाहिए क्योंकि वेग को रोकने से बीमारियां उत्पन्न होती है। हंसी सहज रूप से आ रही हो तो कभी मत रोके। हंसी शरीर में बनने वाले कुछ अलग अलग रसों, अलग अलग ग्रंथियों से उत्पन्न होती है के कारण पैदा होता है। मस्तिष्क में एक पेनियल ग्लैंड है जो बहुत मदद करता है हंसी आने के लिए। पेनियल ग्लैंड में कुछ रस बनते हैं जिससे हंसी का सीधा संबंध होता है। पहले ये रस पैदा होगा, बाद में हंसी आएगी। ये रस भावना के कारण सेकेंड्स में उत्पन्न होता है। जबरदस्ती कभी भी नहीं हंसना चाहिए क्योंकि शरीर को कोई लाभ नहीं मिलता। यह पूरी तरह से यांत्रिक हंसी होती है। बिना रस और बिना भाव के हंसी तो कभी भी पेट की नस से नस चढ़ा सकती है। दूसरा वेग है, न तो जबरदस्ती छींकने की कोशिश करें। यदि किसी को छींक आ रही हो तो उसको रोकने की कोशिश नहीं करें, और यदि नहीं आ रही हो तो जबरदस्ती छींकने की जरूरत नहीं है। जबरदस्ती छींकने से 13 से 14 रोग हो सकते हैं। और तीसरा वेग है प्यास। हमें प्यास लगी हो तो वह भी एक वेग है। प्यास को कभी ना रोके। पानी कभी भी प्यास में छीप छीप करके पीना चाहिए। इसे पहले भी हम लोग बताए हैं कि गिलास उठाए, लोटा उठाए और गट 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 करके पानी नहीं पीना चाहिए, छीप छीप करके। एक बार मुंह में पानी लिए भरकुल्ला और उसको धीरे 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 करके उसको घोटिए। प्यास रोकने से कुल 58 शरीर में आते हैं रोग। 58 लोग शरीर में आते हैं। कुर्सी पर बैठकर पानी पीना भी सही नियम नहीं है। भूख के वेग को रोकने से 103 रोग शरीर में प्रवेश हो जाते हैं, जिसमें पहला रोग एसिडिटी है और आखिरी रोग आंख का कैंसर। जम्हाई आना भी एक वेग है। जम्हाई जब भी आवे उसको रोकना नहीं चाहिए। जम्हाई आने का वेग कभी न रोके। शरीर के रक्त में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने के कारण जम्हाई आती है, क्योंकि इसी के माध्यम से रक्त में ऑक्सीजन की व्यवस्था होती है। इसलिए जम्हाई को कभी न रोके। मूत्र वेग माने पेशाब का वेग। पेशाब को कभी न रोके। जब भी पेशाब आए उसको अविलंब पेशाब करना चाहिए। मल का वेग, यदि आपको पैखाना लगी हो तो उसे भी नहीं रोके। उसे कृपया जब भी लगे अधिक प्रयास कीजिए कि देर अंधेर आपको जाकर के पैखाना करें। दूसरा, हवा, शरीर में जो गैस जो बनती है, यदि गैस निकल रहा है उसे कभी ना रोके, उसे अविलंब बाहर निकलने दें। इससे यदि सीखना है तो हमारे राजेश से सीख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।